आपको बता दें कि कल देर रात हुई ओलावृष्टि और तेज बारिश से मुरसौन क्षेत्र के आधा सहित आधा दर्जन से अधिक गांव के गेहूं, सरसों और आलू की फसल पूर्ण रूप से बर्बाद हो गई है। वहीं ओलावृष्टि से काफी पक्षी भी मौत के साथ काफी संख्या में पालतू और आवारा जानवर भी घायल हुए हैं। सुबह जब किसान अपने खेतों पर पहुंचे तो उन्हें अपनी फसल की बर्बादी का पता चला। फसल बर्बादी की सूचना किसानों द्वारा प्रशासन को भी दे दी गई है। प्रशासन से नुकसान का आकलन कर मुआवजे की मांग की गई है। क्या नाम है आपका? अब मेरा नाम जयप्रकाश। कहाँ रहते हो? था पोस्ट कौन सा पड़ता है? पोस्ट पैठगाम। ये आप खेत में ये आलू टटोल रहे हैं, क्या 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 हुआ इसमें? इसमें कच्छू ना ओले पड़ गए, बेकार है साहब। सब बेकार हो गए? सब बेकार है साहब। कितना नुकसान हुआ होगा? तो सबर बैठ बस है वो तो कच्छू ना है बस। किसी प्रशासन के अधिकारी से शिकायत की आपने? हाँ था करी साहब, समय फोन करे, कोई ना आए। कोई आया? कोई ना आया साहब।